હવામાન વિભાગે આગામી ચાર દિવસ ગુજરાતમાં હળવાથી મધ્યમ વરસાદની આગાહી કરવામાં આવી છે તો રવિવારના રોજ પંચમહાલ મહીસાગરમાં વરસાદ વડોદરા છોટાઉદેપુર વલસાડ નવસારી ડાંગ દમણ પંચમહાલ દાહોદ સુરત તાપી દમણ દાદરા નગર હવેલીમાં વરસાદની આગાહી કરવામાં આવી છે દક્ષિણ ગુજરાત અને સૌરાષ્ટ્રમાં થંડ સ્ટ્રોમની આગાહી કરવામાં આવી છે અમદાવાદમાં 43 ડિગ્રી તો ગાંધીનગરમાં 42.6 ડિગ્રી તાપમાન નોંધાયું છે તો હાલમાં 5 દિવસ અમદાવાદ અને ગાંધીનગરમાં વરસાદની નહીવત શક્યતાઓ છે સાઉથ ગુજરાત के लिए जेवन से डे यानी आने वाले दिनों के लिए टि प्लेसेस पे लाइट से मॉडरेट रेनफॉल होने का पूर्वानुमान दिया गया है और जो डिस्ट्रिक्ट है जहाँ पे आने वाले चार दिनों के लिए साउथ गुजरात रीजन के डिस्ट्रिक्ट में फि प्लेसेस पे लाइट लाइट से मॉडरेट रेन होने का पूर्वानुमान दिया गया है तो वो डिस्ट्रिक्ट हैं बड़ोदरा तो छोटा उदयपुर नर्मदा भरूच सूरत डांग नौसारी बल्सार तापी दमंग और दादरा नगर और नॉर्थ गुजरात रीजन के जो डिस्ट्रिक्ट है जहाँ पे आने वाले चार ट्रेन होने का दिया गया है वो डिस्ट्रिक्ट है पंजनगल दाहोद और महसागर और डेन फाइव की बात करेंगे तो डे फाइव के लिए गुजरात और सौराष्ट्र रीजन के डिस्ट्रिक्ट है जहाँ पे आइसोलेटेड आइसोलेटेड है होने का पूर्वानुमान है और सावरकांठा अरावली दाहौल महसागर नर्मदा सूरत डांग नौसारी वल्साड़ तापी दमन और दादरा नगर ऐसे और सौराष्ट्र रीजन की बात करेंगे तो सौराष्ट्र और कच्छ रीजन के लिए जो डिस्ट्रिक्ट है जहाँ पे आइसोलेटेड लाइट रेल होने का प्रमाण मान लिया गया है